अगर आप भी अपनी एवरीडे लुक के लिए कुछ कैजुअल स्लिंग बैग देख रहे हैं तो ये वाले बैग्स आप चेक कर सकते हैं, ये आपको ज़रूर पसंद आएंगे। सबसे पहले है ये पेस्टल ग्रीन कलर का ये बैग, ये काफ़ी स्पेशियस लगा मुझे और इसकी क्वालिटी काफ़ी अच्छी है। फिर नेक्स्ट मैंने ये वाइट कलर में मंगाया है जो मेरे हर आउटफिट के साथ जाएगा। ये भी मुझे काफ़ी पसंद आया है, इस पे बहुत क्यूट सा पिंक कलर का ये हर्ट बना हुआ है। फिर नेक्स्ट मैंने फिर से वाइट कलर का एक और बैग मंगाया है, ये बैग भी मुझे काफ़ी अच्छा लगा, इसकी क्वालिटी काफ़ी अच्छी है। फिर लास्ट मैंने मंगाया है ये एक ब्राउन कलर का बैग, ब्राउन कलर भी हर आउटफिट के साथ जाता है तो ये वाला भी मुझे काफ़ी अच्छा लगा। अगर आपको भी ये अच्छे लगे हैं तो कमेंट फॉर लिंक।